वैसे तो आपने कई तरह की चिड़िया देखी होंगी, लेकिन क्या कभी ऐसी चिड़िया देखी है जिसकी मूछें हो? ऐसी ही चिड़िया का नाम है इनका टर्न। यह चिड़िया खास तौर पर पेरू और चिली में पाई जाती है। इनका पूरा शरीर ग्रे कलर का होता है और चोंच के दोनों तरफ सफ़ेद मूछें होती हैं। इनकी चोंच और पैर ऑरेंज कलर के होते हैं। 40 सेंटीमीटर लंबी यह चिड़िया खास तौर चट्टानों के इर्द गिर्द ही रहती हैं। इन्हें खास तौर पर मछली खाना बहुत पसंद होता है। यह शिकार करने में बेहद माहिर होती हैं। लंबी चोंच के जरिए एक झटके में मछली को लेकर फुर्र हो जाती हैं। इनकी मूछें ही नहीं, इनकी आवाज़ भी चौंकाती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि यह चिड़िया बिल्ली की तरह आवाज़ निकालती है।